Dear students, I, Bharati Karare, lecturer, Computer Department, NIT Polytechnic, Nagpur, welcomes you in online session of Emerging Trends in Computer and Information Technology with subject code 22618. Emerging Trends in Computer and Information Technology. Emerging Trends in Computer and Information Technology, this subject provide you the recent knowledge of latest development in computer and information technology. Move with Unit 1, Artificial Intelligence with 6 marks. Today, we will learn about introduction of artificial intelligence. Learning outcomes. After watching this video, we will be able to understand concept of AI, understand approaches of AI, find out scope of AI. Course outcomes and program outcomes. With this unit, we achieve CO1. Describe artificial intelligence, machine learning and deep learning. With this unit, we achieve two program outcomes. Program outcome 1, basic and discipline specific knowledge, and program outcome 7, lifelong learning. Prerequisite: knowledge of applications and advancement of computer engineering and information technology. Now, start with introduction of AI. Artificial intelligence, AI is called as artificial intelligence. Artificial intelligence is a branch of science which deals with the helping machines find solutions to complex problems in a more human-like fashion. Artificial intelligence यह विज्ञान की ऐसी शाखा है जिसके द्वारा मशीन को इस तरीके से बनाया जाता है, मशीन को इस तरीके से प्रोग्राम सेट किया जाता है कि जिसके द्वारा वह मशीन मनुष्य के जैसा बिहेव कर सके और मनुष्य के जैसा कार्य कर सके और मनुष्य के जैसा सोच सके और उसके द्वारा वो कॉम्प्लेक्स सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर सके. जॉन मैकार्थी, द फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डिस्क्राइब्ड एआई एज द साइंस एंड इंजीनियरिंग ऑफ making intelligent machines, especially intelligent computer programs. John McCarthy, father of artificial intelligence ke hisab se, artificial intelligence yah ek aisa science hai ki jo ek intelligent machine banane ja raha hai jisme computer dwara aisa program set kiya jayega कि विदाउट ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट वो डिसीजन हमें मिल सके, वो मनुष्य के जैसा हमें डिसीजन दे सके. एग्जाम्पल्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. वेरी कॉमन एग्जाम्पल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज रोबोटिक मूवी एंड मैट्रिक्स मूवी. रोबोटिक मूवी आप लोगों ने देखी होंगी. दिस इज द वेरी कॉमन एग्जाम्पल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. अदर देन दैट, अंडरस्टैंडिंग स्पोकन नेचुरल लैंग्वेजेस, मेडिकल डायग्नोसिस, सर्किट डिजाइन, लर्निंग, सेल्फ अडेप्टेशन, चेस प्लेइंग एंड प्रूविंग मैथ थियरीज, दीज आर द वेरी कॉमन एग्जाम्पल्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. वॉट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देन? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रेफर्स टू द सिमुलेशन ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस इन मशीन्स दैट आर प्रोग्राम टू थिंक लाइक ह्यूमन्स एंड मिमिक देयर एक्शंस. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानि एक ऐसा मशीन है जिसमें ऐसा प्रोग्राम सेट किया जाता है जिसके द्वारा वह मशीन ह्यूमन के जैसा सोच सकता है और ह्यूमन के जैसा कार्य कर सकता है. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डेटा, इंफॉर्मेशन, नॉलेज एंड इंटेलिजेंस का इम्पोर्टेंट रोल है. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेटा से इंटेलिजेंट तक का जर्नी किया जाता है. डेटा यानी नो व्हाट, इंफॉर्मेशन इज
know why, knowledge is know how, and intelligent is know when. So data से information, understanding relations, data को information में convert किया जाता है. जब information से knowledge में convert होता है तो हम patterns understand करने लगते हैं. नॉलेज से जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कन्वर्ट होता है तो हमें अंडरस्टैंडिंग प्रिंसिपल्स मिलते हैं. प्रिंसिपल्स को हम अंडरस्टैंड करने लगते हैं. व्हाट इज कॉल्ड एज, व्हाई इट इज कॉल्ड एज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. हम एआई को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्यों बोलते हैं. इट इज कंसिडर्ड दैट ह्यूमन इंटेलिजेंस इज अ रियल इंटेलिजेंस. ह्यूमन बींग आर द क्रिएटर मशीन्स, creator of machine and giving them the ability to decision making, and that's why it is called as artificial intelligence. Means human ke paas jo intelligence hota hai wo real intelligence hai, wo natural hai. It is not artificial, it is not a man made. Okay, but human being hi machine create karti hai, aur wo machine mein jo hamara human being ka jo real intelligence hai, jo natural intelligence hai, wo machine mein program ke dwara इंसर्ट करते हैं. प्रोग्राम के द्वारा उसमें सेट किया जाता है और जिसकी वजह से, जिसके द्वारा वो मशीन ह्यूमन के जैसा सोचने लगती है, सोचने लगेंगी और ह्यूमन के जैसा कार्य कर सकेंगी. और दैट्स व्हाई, इसीलिए हम उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. आर्टिफिशियल का मतलब होता है कृत्रिम, इंटेलिजेंस का मतलब होता है बुद्धिमत्ता. आर्टिफिशियल यानी मैन मेड एंड इंटेलिजेंस मीन्स थिंकिंग पावर. So man-made thinking power is nothing but a artificial intelligence. The things which are not natural, but that is to be enforced to perform the task, then that's why it is called as artificial. Artificial word हमने सुना है, artificial flowers, but वो natural flower नहीं होते हैं, हम artificially उसे create करते हैं. So that's why it is called as artificial intelligence. Artificial concepts of artificial intelligence are machine learning, deep learning and artificial intelligence means neural network. These are the three main concepts of artificial intelligence. Machine learning. Machine learning is a part of artificial intelligence where machines can perform tasks that normally requires human intelligence. Machine learning, यह एक ऐसा हिस्सा है artificial intelligence का जिसमें machine ऐसा टास्क परफॉर्म करती है जिसके लिए ह्यूमन इंटेलिजेंस की जरूरत होती है. वेयर मशीन्स कैन लर्न बाय एक्सपीरियंस एंड एक्वायर स्किल्स विदाउट एनी ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट. यहाँ मशीन लर्निंग में मशीन को इस तरीके से प्रिपेयर किया जाता है, इस तरीके से अनुभव दिया जाता है, इसके तरीके से वो स्किल्स को एक्वायर किया करवाया जाता है कि ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट के बिना वो वर्क कर सके. सो मशीन लर्निंग कैसे वर्क करता है, उसमें हम डेटा को इनपुट डेटा देते हैं, वो एनालाइज करता है डेटा को, पैटर्न्स को फाइंड आउट करता है, प्रेडिक्शंस करते हैं, मशीन प्रेडिक्ट करते हैं एंड देन स्टोर्स द फीडबैक. तो इस तरीके से मशीन को हम लर्न करवाते हैं. वेरी कॉमन एग्जाम्पल्स ऑफ मशीन लर्निंग इज अ सेल्फ ड्राइविंग कार. दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ मशीन लर्निंग. सेल्फ ड्राइविंग कार इज अ कॉमन एग्जाम्पल ऑफ मशीन लर्निंग. इसमें वो कार को इस तरीके से प्रिपेयर किया जाता है कि वो ड्राइवर के बिना चल सके, इतना इंटेलिजेंट उसे बनाया जाता है, इतना ट्रेनिंग उसे दिया जाता है. स्पीच रिकॉग्निशन इज आल्सो अ एग्जांपल ऑफ मशीन लर्निंग. अलेक्सा, गूगल, दीज आर आल्सो अ मशीन लर्निंग. जैसे गूगल मैप हम फाइंड आउट करते हैं, लोकेशन फाइंड आउट करते हैं, सो दैट इज अ पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. अलेक्सा इज आल्सो वन ऑफ द पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो हमें हमारे क्वेश्चंस के प्रॉपर आंसर्स देते हैं. नेक्स्ट इज डीप लर्निंग. डीप लर्निंग इज द सब फील्ड ऑफ मशीन लर्निंग. द वर्किंग ऑफ डीप लर्निंग इन्वॉल्व्स ट्रेनिंग द डेटा एंड लर्निंग फ्रॉम एक्सपीरियंसेस. विद द इंक्रीजिंग डेप्थ ऑफ डेटा दिस ट्रेनिंग परफॉर्मेंस एंड डीप लर्निंग कैपेबिलिटीज हैव बीन इम्प्रूव्ड ड्रास्टिकली. द लर्निंग प्रोसीजर इज कॉल्ड डीप एज this with every passing minute the neural network rapidly discovers the new levels of data. Each time data is trained it focuses on enhancing the performance. Deep learning ka matlab hota hai ki is tarike se wo machine mein
डेटा न्यूरल नेटवर्क के थ्रू इस तरीके से वो मशीन को तैयार किया जाता है कि एवरी मिनट में वो न्यू लेवल्स ऑफ डेटा जनरेट करता है एंड ईच टाइम वो डेटा ईच टाइम वो ज्यादा से ज्यादा ट्रेन होता जाता है। इस तरीके से वो मशीन डीपली लर्न करती है और प्रिपेयर होती है। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स ऑफ डीप लर्निंग इज वर्चुअल असिस्टेंस, शॉपिंग एंटरटेनमेंट, फेशियल रिकॉग्निशन एंड ट्रांसलेशंस। सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ डीप लर्निंग। ये डीप लर्निंग के कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ दिए हुए थे। न्यूरल नेटवर्क, दिस इज वन ऑफ द कंसेप्ट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। दिस कंसिस्ट ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम्स दैट मिमिक द वे द ह्यूमन ब्रेन प्रोसेसेस इंफॉर्मेशन। न्यूरल नेटवर्क यह एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें ह्यूमन ब्रेन के जैसा, मतलब ह्यूमन ब्रेन के जैसा वो कार्य कर सकेगा। ऐसा प्रोग्राम बनाया गया है कि जो ह्यूमन ब्रेन के जैसा कार्य कर सकता है। न्यूरल नेटवर्क्स आर कंप्यूटिंग सिस्टम्स विथ इंटरकनेक्टेड नोड्स दैट वर्क मच लाइक अ न्यूरॉन्स इन ह्यूमन ब्रेन। न्यूरल नेटवर्क या ऐसा नेटवर्क है, न्यूरल नेटवर्क ऐसा नेटवर्क है, ऐसा कंप्यूटिंग सिस्टम है जिसमें इंटरकनेक्टेड नोड्स को ह्यूमन ब्रेन के जैसे, ह्यूमन ब्रेन में जैसे न्यूरॉन्स को कनेक्ट किया जाता है, न्यूरॉन कनेक्टेड रहते हैं, ह्यूमन ब्रेन में जैसे न्यूरॉन नेटवर्क होता है वैसे कंप्यूटिंग सिस्टम में इंटरकनेक्टेड नोड्स का नेटवर्क फॉर्म किया गया है और उसे हम बोलते हैं न्यूरल नेटवर्क। न्यूरल नेटवर्क का कॉमन एग्जाम्पल होता है फेशियल रिकॉग्निशन। मतलब इसमें हम फेशियल रिकॉग्निशन कर सकते हैं कि इज इट मेल और फीमेल, तो ये आइडेंटिफाई कर सके, इतना उसमें ट्रेनिंग दिया जाता है। मतलब ब्रेन को सोचना, ब्रेन को सोचना, सोचने के लिए मजबूर किया जाता है विद द हेल्प ऑफ दिस न्यूरल नेटवर्क, ट्रेन किया जाता है कि ब्रेन सोच सके। ओके, नेक्स्ट इज स्कोप ऑफ एआई। स्कोप ऑफ एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग सेक्टर्स इन द टेक्नोलॉजी सेक्टर। As you can see clearly, the scope of AI has expanded into many sectors, including healthcare, transport, and security. मतलब scope of AI expanded in various fields like Internet of Things, vehicle learning, then graph analysis, natural language processing, virtual personal assistance. So in various fields, the artificial intelligence is required. Due to such growth, multiple industries require the expertise of skilled AI professional. This is called as scope of artificial intelligence. AI approaches: think well, act well, think like human, act like human. These are the four various approaches of artificial intelligence. Think like human means when a computer thinks as a human, it performs tasks that requires intelligence from a human to succeed, such as driving a car. For example, goal not just to produce human-like behavior, but to produce a sequence of steps of reasoning process that was similar to the steps followed by person in solving the same task. Think like human मतलब car driving के लिए जो सोच, human की सोच जरूरी है, वो machine में, वो car में वो ability develop करना, that is called as think like human. Act like human मतलब when computer acts like a human, it best reflect the Turing test in which computer succeed when differentiation between computer and human is not possible. मतलब computer का सोचना और human का सोचना जब tally हो जाता है तब उसे बोलते हैं act like human. That is a very common example is Eliza. Then next is act well. Behavior science approach, for a given set of inputs generate an appropriate output that is not necessarily correct but gets the job done. मतलब वो exactly correct नहीं होता है but हमारा aim fulfill करते हैं. Cognitive science approach मतलब focus not just on behavior and input output but also look at the reasoning process. मतलब वो reasoning process follow करता है exactly नहीं रहा तो. So this is the AI approaches. Next, now summarize the topic. Topic covered: introduction of AI, concept of AI, scope of AI and AI approaches. Next topic is components, types and applications of AI. Then, thank you.
for watching this video.